तो इस तरह से छोटे छोटे साउंड यहाँ से आप डाउनलोड। आज की वीडियो में आपका स्वागत है भाई साहब। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि फ़नी साउंड इफेक्ट नो कॉपीराइट वाले कहाँ से डाउनलोड करें। अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो उनमें अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में है, कोई कॉपीराइट नहीं आएगा आपके पास। सो भी बिल्कुल ईजी डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ से, और बिना किसी ऐप डाउनलोड किए बगैर। मैं ऑनलाइन तरीका ही बताते रहता हूँ। तो अगर आपको पसंद आ जाए वीडियो हमारा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि डेली इस तरह की वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड होती रहती हैं। सो बिना किसी ऐप के डाउनलोड करोगे वो भी सीधा गैलरी में जाएगा और आप यहाँ से नो कॉपीराइट अच्छे से डाउनलोड कर पाते हो। कोई भी साउंड इफेक्ट है सो इजीली यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। सो चलिए आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ आपको। तो ले चलते हैं आपके मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको सिखाते हैं कि कैसे आप डाउनलोड करना है आपके फ़ोन में और किस तरह से आप यूज कर सकते हो। अपने वीडियो क्लिप वगैरह बनाते हो तो उसमें आप यूज कर सकते हो इजीली, और बिल्कुल फ्री है, आप कहीं पर भी अपलोड कर सकते हो इसे यूज करके। सो चलिए ले चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको सिखाते हैं कैसे। आपको अपने फ़ोन में गूगल या फिर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, और जैसे ओपन करते हो तो यहाँ पर सर्च बार में क्या लिखना है। सो मैं आपको सर्च बार में ये लिख लेना है मिक्स किट। जैसे आप सर्च करोगे सो नाम सुनते ही भागिएगा मत, क्योंकि थोड़ा वीडियो देख लीजिएगा, इसके बाद कीजिएगा। 100% गारंटी के साथ में आप डाउनलोड कर पाओगे। सो जैसे मिक्स किट सर्च करोगे तो यहाँ पर वेबसाइट टॉप नंबर पे आ जाएगी, लोगो वगैरह देख सकते हो इसको। सो जैसे वेबसाइट ओपन करोगे तो इसको डेस्कटॉप बोर्ड में ओपन कर लेना है, ताकि इसके आर्टिकल अच्छे से आपको दिखाई दें और आप अच्छे से यहाँ से डाउनलोड कर पाओ। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है साउंड इफेक्ट का, यहाँ देख सकते हो। साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करोगे सो क्लिक करने के बाद में साइड रीलोड लेगा, इसके बाद नेक्स्ट पेज पे आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको यहाँ पे साउंड मिल जाएंगे, काफ़ी ज़्यादा साउंड मिलेंगे। चलिए मैं एक दो आपको प्ले करके दिखा देता हूँ किस तरह से बजते हैं। ज़्यादा इनकी साइज़ भी नहीं होता, ये 2 या 3-4 सेकंड तक के होते हैं। यहाँ से आप डाउनलोड भी करके अपने कॉमेडी वगैरह वीडियो में यूज कर सकते हो। देखिए तो इस तरह से छोटे छोटे साउंड यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो और आप यूज भी कर सकते हो। ये नो कॉपीराइट है, यहाँ से कॉपीराइट नहीं आता है। देखिए ये देखिए, अगर कोई भी अगर वीडियो वगैरह आप बनाते हो, कॉमेडी वगैरह का चैनल है, तो वहाँ पर आप यूज करके किसी भी वीडियो में आप यूज करके आप लगा सकते हो इजीली। सो इनको देखिए, यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हो। अगर कोई साउंड इफेक्ट आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पर आप सर्च करके उसको यहाँ पर मंगा सकते हो और यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ से अगर आपको डाउनलोड करना है तो किस तरह से डाउनलोड करोगे, तो यहाँ पर आप एक डाउनलोडिंग का ऑप्शन देख सकते हो यहाँ पर। तो ये देखिए डाउनलोडिंग का ऑप्शन बना है, इस पर डाउनलोड वाले से जैसे आप क्लिक करोगे सो क्लिक करने के बाद में आपके फ़ोन में यहाँ पर डाउनलोड इजीली ये लग जाएगा। देखिए ऊपर से फाइल डाउनलोड हो भी गया, यहाँ देख सकते हो। देखिए ये हो गया। तो इस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हो। कोई भी अगर डाउनलोड करना है तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो और अपने वीडियो वगैरह में आप यूज भी कर सकते हो। देखिए सो यहाँ से कोई भी डाउनलोड आपको करना है सो इजीली डाउनलोड कीजिएगा और खूब इंजॉय कीजिएगा। सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो।